guaranteed for peace. Even, and secondly, being alert. Like in 1962, we were not weak. The thinking at the top was that Panchashil and peacefulness can be brought by having friendship with the nation. No, it doesn't. When some neighbor China felt that they took us by surprise and we had to pay a price. But after that, if you see that we have never looked back, never has we failed as a defense. The country has never been failed. They have won all the wars. And the most recent was 1999, where youngsters stole the war. They were the heroes, all of them early 20s. So what I'm saying, there is a lot of Josh in our youngsters, lot of Josh. In fact, I will not be wrong in saying higher than what we had earlier. Only thing, the mindset and ensuring that national character, we think of the nation first and then of anything else. So you all people, to all young students, you are the future. And that now there is no difference between, there no gender bias, the boy or a girl, both can contribute tremendously. And it's not only the defense, as rightly this spoke in the first, the girl, that it is everyone, whichever profession you are, our scientists, our doctors, our nurses in the COVID time, now suppose the floods are going on, there's so many other people helping in. So everyone puts into this their helping hand. But as a nation, if we have to be strong, we have to be very, very straight thinkers. We have to think of the nation as the first and no double standards. What we speak, we should behave that way. And there is a personality, I'm forgetting the word that no, we should not have a personality that in front of people we are something else and behind when we are alone, we are something else. So in the, I just want to say that first of all, thank you for inviting me. I wanted to be part of this Independence Day celebration for my IU. And secondly, that I wish all the youngsters that please take on any profession which you like and put in your best and put in from your heart. The nation will be served and our nation, our country will become very strong. Thank you. Thank you so much, sir, for your kind words. Now, I would like to request you to love, please play our today's video of celebration of Independence Day and flag hosting of our Independence Day. तो देखा आप सबने कि हमारा फ्लैग होस्टिंग कैसा हुआ था, वेरी गुड. और हम बहुत लकी थे कि हम उस टाइम पे प्रेजेंट थे, है ना स्नेहल? हाँ बिल्कुल सही. तो क्या लगता है स्नेहल, अभी हमें हमारा सेलिब्रेशन स्टार्ट करना चाहिए? हाँ बिल्कुल. सो लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज सेलिब्रेशन विद फर्स्ट इवेंट, अ सॉन्ग बाय उर्मिला एंड पारुल फ्रॉम एमएससी ऑफ केमिस्ट्री.
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, पहुँचूँ मैं जहाँ पर मेरी बुनियाद रहे तू, पहुँचूँ मैं जहाँ पर मेरी बुनियाद रहे तू, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन, तुझ पे कोई गम की आंच आने नहीं दूं, तुझ पे कोई गम की आंच आने नहीं दूं, कुर्बान मेरी जान तुझ पे साज रहे तू, कुर्बान मेरी जान तुझ पे साज रहे तू, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन। Good performance by Urmila and Parul. Rutu, next event is poetry. You know that? No, Snehal. अरे Snehal, अगर poetry है तो poetry तो मैं भी एक बोलना चाहती हूँ. Freedom in the mind, faith in the word, pride in our hearts, memories in our souls. तो इसी बात पे हम हमारी next event poetry by Seema from 5th semester engineering. हेलो लोफ्यू, मेरा नाम सीमा नायक है। मैं आपके सामने एक शायरी प्रस्तुत करने वाली हूँ रानी लक्ष्मीबाई की। वीर बहादुर बनके रहना वीरों की दुनिया दीवानी है, इतिहासों में लिखी जाती है बलिदानों की अमर कहानी है, मुर्दों में भी जान डाल दे उनकी ऐसी कहानी है, वो कोई और नहीं हमारी झांसी की रानी है। हर औरत के अंदर है ऐसी झांसी की रानी, कुछ विचित्र थी उनकी कहानी, मातृभूमि के लिए अप्राण आहुति देने की ठानी, अंतिम सांस तक लड़ी थी वो मर्दानी, वो कोई और नहीं हमारी झांसी की रानी है। जय हिंद, थैंक यू। वेरी अप्रिशिएबल पोएट्री बाय सीमा, वेरी गुड। झांसी की रानी को तो हम सब जानते थे कि खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। तो इसी बात पे, और झांसी की रानी ने वो साबित किया कि हर औरत में एक देवी छुपी होती है, वो काली हो या दुर्गा हो, नारी शक्ति जिंदाबाद, है ना स्नेहल? हाँ, नारी शक्ति जिंदाबाद। सो लेट्स गो फर्दर फॉर अ डांस परफॉर्मेंस बाय विश्वासा फ्रॉम BSc माइक्रोबायोलॉजी। वतन मेरे आबाद रहे
Thank you so much for your Vishwasha for your incredible performance. Now, one of our students, Darshana Musini, presenting poster on Independence Day. तो स्नेहल इस पोस्टर पे तुम्हें क्या लगता है उसने क्या प्रेजेंट किया होगा क्या किया होगा हाँ तो देखो इतने ब्राइट कलर्स यूज किए पहले तो हमारा तिरंगा है तो तिरंग अगर कोई सोल्जर मर भी रहा है ना पर वो भी अपनी जान दे देगा पर तिरंगे को गिरने नहीं देगा तो क्या कहना चाहते हो इसके ऊपर एक शायरी तो बनती है ना स्नेहल बन नहीं गई ठीक है तो वतन पर जो फिदा होगा वतन पर जो फिदा होगा अमर वो हर नौजवान होगा अमर हर वो नौजवान होगा रहेगी जब तक दुनिया ये रहेगी जब तक दुनिया ये अफसाना उसका बया होगा अफसाना उसका बया होगा वाह वाह क्या शायरी बताई तुमने शायरी में पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया नहीं यार करना चाहिए था थैंक यू दर्शना मोसिनी नाउ आवर नेक्स्ट इवेंट इज National Anthem by Sandeep Parmar. So I would like to request you all please stand up and give a respect to our National Anthem. His national anthem. Very good performance, Sandeep. So, we are taking forward our celebration. Snehal, अभी तुम्हें क्या होना? अभी क्या लगता है कि एक song लेना चाहिए हमें? हाँ, तो होना ही चाहिए. तो ले लेते हैं एक song by Sohan Bhakti. Oh,
मजहब नहीं सिखाता। What a melodious voice. दिल खुश हो गया, ऐसा लग रहा है अभी बॉर्डर पे पहुंच जाए, नहीं ऋतु? हाँ. How's the Josh? Hi. How's the Josh? Hi. So now moving forward to our next event is poster presentation by Nupur Prajapati from BSc Bioscience. So स्नेहा, देखा तुमने पोस्टर? हाँ, क्या बारीकी से काम किया है इसने, तो हमारा पूरा भारत का कल्चर एक ही पोस्टर में डाल दिया। सही बात है, बिल्कुल वही, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक जो भी है, जो कल्चर है वो सब इसमें आ गया है। उसकी पेंटिंग देखो, उसका प्रेजेंटेशन देखो, कितना अच्छा है। ये दर्शाता है कि भारत में एकता कायम है। Very good poster by Nupur. Thank you. So, moving forward to our next event is a song by MSc Microbiology Gang. Hello, all of you. मेरा नाम परमार पूर्विका है। मैं हमारे देश की जवानों के लिए एक पोयम रजू करने जा रही हूँ। चट्टानों पर खड़ा है रहता जो बन करके खुद चट्टान, चट्टानों पर खड़ा है रहता जो बन करके खुद चट्टान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान, वही है अपना वीर जवान। सर्दी गर्मी में बारिश में असर नहीं जिस पर होता, सर्दी गर्मी और बारिश का असर नहीं जिस पर होता, सीमाओं की रक्षा करता नहीं रात को भी सोता, नहीं वो रात को भी सोता। जिसके कारण हम है सोते बिस्तर को चादर को तान, जिसके कारण हम है सोते बिस्तर में चादर को तान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान, वही है अपना वीर जवान। रणभूमि में लड़ते लड़ते दे देता है अपनी जान, रणभूमि में लड़ते लड़ते दे देता है अपनी जान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान, वही है अपना वीर जवान। घर से अपने दूर है रहता त्योहारों पर नहीं वो आता, घर से अपने दूर है रहता त्योहारों पर भी नहीं है आता, जिसने भारत माँ से जोड़ा है अपना हर एक नाता, जिसने भारत माँ से जोड़ा है हर अपना एक नाता। युद्ध भूमि में प्राण गंवाने में जो समझे अपनी शान, युद्ध भूमि में प्राण गंवाने में जो समझे अपनी शान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान। सदियां दोहराती है जिसके शौर्य पराक्रम का गुणगान, सदियां दोहराती है जिसके शौर्य पराक्रम का गुणगान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान। चट्टानों पर खड़ा है रहता बन करके खुद चट्टान, चट्टानों पर खड़ा है रहता जो बन करके खुद चट्टान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान, देश के खातिर मरने वाला वही है अपना वीर जवान। जय हिंद। थैंक यू पूर्विका, इट सूट्स परफेक्टली टुडेज ओकेशन। उसने जो हमारे जवानों की सराहना की है वो बहुत ही अच्छी तरह से की है,
एक एक वर्ड जो चूज किए उसने वो हमारे जवानों की शहादत और वीरता को और बढ़ाते हैं, क्योंकि आज हम जो भी है, आज अगर हम ऑनलाइन भी ये सेलिब्रेट कर पा रहे हैं क्योंकि बॉर्डर पर हमारे वीर जवान खड़े हैं, इसीलिए हम आज ये ऑनलाइन भी ये सेलिब्रेट कर पा रहे हैं। तो स्नेहल क्या बोलती हो, बहुत बड़ा थैंक यू टू पूर्विका परमार। नाउ मूविंग फॉरवर्ड फॉर अ सॉन्ग ऑफ एमएससी माइक्रोबायोलॉजी स्टूडेंट बैंड। नाउ आई एम प्रेजेंटिंग माय क्लासमेट्स धरती, स्नेहल, हितार्थी, रोहित, साजिद बाय अ सॉन्ग। एक तेरा नाम है साचा हो, एक तेरा नाम है साचा, मन मेरिया निवाजा, बस नाम तेरा माँ हो। एक पहचान मेरी तू ही, जिंद जान मेरी तू ही, जहान मेरा माँ। सारा जहां देख लिया है, कहीं भी तेरे जैसा कोई नहीं है, ऐसे नहीं सो दिन दुनिया घुमा है, नहीं कहीं तेरे जैसा कोई नहीं। मैं गया जहां भी बस तेरी याद थी, जो मेरे साथ थी, मुझको तड़पाती रुलाती, सबसे प्यारी तेरी सूरत प्यार है, बस तेरा प्यार ही। माँ तुझे सलाम, माँ तुझे सलाम, अम्मा तुझे सलाम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे sung by you all guys। और स्नेहल तुम तो सरप्राइज एलिमेंट थी मेरे लिए। क्यों? मुझे नहीं पता था कि तुमने पार्टिसिपेट किया है। अच्छा। So now moving forward and I am presenting my classmate Chintan Patel from MSc Chemistry performing piano performance।
समथिंग डिफरेंट इंस्ट्रूमेंटेशन ऑन पेट्रियोटिक सॉन्ग। कोई भी यहाँ ऐसा नहीं होगा जिसने ये सॉन्ग फील नहीं किया होगा या गाया नहीं होगा, नहीं रुतु? हाँ स्नेहल, और अब तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आगाज ऐसा है इस इवेंट का तो अंत कैसा होगा। सो आर यू एक्साइटेड स्नेहल? यस। सो आर यू एक्साइटेड ऑल ऑफ यू? सो नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू अवर नेक्स्ट परफॉर्मेंस एंड नेक्स्ट presentation is poster presentation by Mehul Chauhan from MSc Microbiology.
वाह, भगत सिंह, वीर भगत सिंह, इसके इनके बारे में तो क्या ही बोले, जो 27 सितंबर 1907 में एक लड़वैया पैदा हुआ था, जिन्होंने हमारे देश को आजादी दिलाने के लिए खुद अपनी जान दे दी, जो कहता था कि अगर मैं जेल में भी हूँ फिर भी आजाद हूँ, अगर मैं जेल में भी हूँ फिर भी आजाद हूँ। तो इनके बारे में मैं कुछ कहना चाहूंगी, लिख रहा हूँ मैं अंजाम इसका, लिख रहा हूँ मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा, मेरे लहू का हर एक कतरा, मेरे लहू का हर एक कतरा इनकलाब लाएगा, मैं रहू या ना रहू पर यह वादा है मेरा, मैं रहू या ना रहू पर यह वादा है मेरा तुमसे कि मेरे बाद वतन पर मरने वालों का सैलाब लाएगा। इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद। A very nice poster presentation by Mehul Chauhan. Now, thank you for your posters. And now, moving forward for speech by Meera Groups by MSc Microbiology, my classmate. आजादी की कभी शाम न होने देंगे, आजादी की कभी शाम न होने देंगे, शहीदों की कुर्बानी बदनाम न होने देंगे, बची हो जब तक एक भी बूंद लहू के रंगों में, तब तक भारत माँ का आंचल नीलाम न होने देंगे, नीलाम न होने देंगे। गुड मॉर्निंग एवरीवन, माय नेम इज मीरा एस कुरुप, एमएससी माइक्रोबायोलॉजी थर्ड सम, वुड लाइक टू शेयर सम व्यूज ऑन इंडिपेंडेंस डे। टुडे वी कंप्लीट 74 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस। ओ व्हाट अ लॉन्ग रोड इट हैज़ बीन टू रीच वेयर वी आर एंड ब्रीद इन एन इंडिपेंडेंट नेशन। दिस जर्नी ऑफ फ्रीडम फ्रॉम 200 इयर्स ऑफ स्लेवरी एंड इनजस्टिस from British would not have been possible without our freedom fighters and the brave jawans who fearlessly fought. India attained independence at midnight, 11 p.m. on 14 August. Though officially we celebrate and commemorate it on 15 August and call it Independence Day. Many freedom fighters like Netaji, Subhash Chandra Bose, Mahatma Gandhi, Bhagat Singh, Mangal Pandey and Chandrasekhar Azad have been martyred their lives so that our nation is free from such an unequal social system. The day reminds all Indians of fervor, the bloodshed, the stories that India's history had witnessed. The day reminds of oppression and liberation. Their sacrifice can never be forgotten. They are not with us anymore, but the ideas remain all around us, in our constitutional framework as well as in our lives. We are fortunate that we are born in an independent country, and that's why we have our own fundamental rights. We can now speak about the evil without fear. Our independence is priceless. We must respect it. We must also respect the soldiers fighting on borders to protect our nation. The story of independence would keep the spirit of every young blood high. It's necessary to rejoice the earned independence and never let it go. India is largest democracy in the world, and soon it's going to be country of largest population too. The nation is colored with multiculturalism. One should take pride in cultures and diversities of India and shall never forget the struggle of independence. Embrace our country with its history, its people, its languages, cities and villages. Know that our country is important to us and vice versa. The hard-earned freedom is our chance to make the best out of it and make nation India proud. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you, Meera. Very liberate, fabulous speech on Independence Day. So, बहुत ही अच्छे से बोला Independence Day के बारे में. हमें आजादी मिली है, पर बहुत सारे उसके sacrifice, बहुत सारे लोगों ने sacrifice दिया तब हमें आजादी मिली है, तब हम ऐसे इतने बेखौफ होकर जी सकते हैं. सो नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू अ पोएट्री बाय दीप फ्रॉम फिफ्थ सेमेस्टर इंजीनियरिंग. हेलो दोस्तों, मैं आपको एक शायरी प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वीर भगत सिंह की. आजादी का एक दीवाना नाम भगत सिंह लिखता था, आजादी का एक दीवाना नाम भगत सिंह लिखता था, गांव के बाकी सारे बच्चों जैसा ही तो दिखता था. थामी हुई सांसों में वो अंगार लगाने आया था, थामी हुई सांसों में वो अंगार लगाने आया था,
अपनी छोटी सी उम्र में वो अंग्रेज उगाने आया था, 9 की उम्र में वो बंदूक उगाने आया था, 9 की उम्र में वो बंदूक उगाने आया था, अपनी छोटी उम्र में वो जलियांवाला से खून की मिट्टी घर ले आया था, 27 की उम्र में वो आज़ादी को दुल्हन बना वो घर से भाग आया था, 27 की उम्र में वो आज़ादी को दुल्हन बना वो घर से भाग आया था, 18 की उम्र में वो काकोरी लूट कर आया था, 20 की उम्र में लाला जी के साथ साइमन बगाने आया था, 20 की उम्र में लाला जी के साथ साइमन बगाने आया था, 21 की उम्र में लाला जी का बदला लेके आया था, 23 की उम्र में वो पार्लियामेंट में बम फेंके अंग्रेज बगाने आया था, 23 की उम्र में वो पार्लियामेंट में बम फेंके अंग्रेज बगाने आया था, अपनी इतनी नन्ही उम्र में हाँ वो अंग्रेज बगाने आया था, 23 मार्च का दिन आया ये भूमंडल भी डोल उठा, 23 मार्च का ये दिन आया ये भूमंडल भी डोल उठा, जेल का हर एक कोना उस दिन रंग दे बसंती बोल उठा, जेल का हर एक कोना उस दिन रंग दे बसंती बोल उठा, जब चूमा होगा भगत सिंह ने रस्सी कांप गई होगी, जब चूमा होगा भगत सिंह ने रस्सी कांप गई होगी, पत्थर दिल वाले अंग्रेजों के दिल भी पिघल गए होंगे और जल्लादों की आंखों में से आंसू निकल गए होंगे। 23 साल का एक लड़का आज़ादी का दीवाना था, वो शहीद आज़म कहलाया, बस तुम्हें यही बतलाना था, आज़ादी के अफसानों को जब भी कोई शायर गाएगा, आज़ादी के अफसानों को जब भी कोई शायर गाएगा, सुखदेव भगत और गुरु तुम्हारा नाम हमेशा आएगा, सुखदेव भगत और गुरु तुम्हारा नाम हमेशा आएगा। वाह ऋतु, तुमने सुना भगत सिंह के बारे में? अगर कोई नहीं जानता तो ये शायरी में छुपी हुई बायोग्राफी सुने, नहीं लगता तुम्हें ऐसा? सही बात है, अगर भगत सिंह के बारे में अगर कोई नहीं जानता तो ये शायरी तो मैं सबको भेजूंगी। तो नाउ अभी एक सॉन्ग होना चाहिए, क्या कहती हो स्नेहा? बिल्कुल, तो बुला ही लेते एक सॉन्ग को। तो सॉन्ग इज प्रेजेंटिंग बाय आदर्श पडवी फ्रॉम BSc केमिस्ट्री। हर कर्म अपना करेंगे, हर कर्म अपना करेंगे, ए वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे, ए वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे, ए वतन तेरे लिए। हर कर्म अपना करेंगे, हे वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे, हे वतन तेरे
तू मेरा कर्मा, तू मेरा धर्मा, तू मेरा अभिमान है। हम जिएंगे और मरेंगे ए वतन तेरे लिए, दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे लिए, दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हम वतन हम नाम है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हम वतन हम नाम है। जो करे इनको जुदा, मजहब नहीं इल्जाम है। हम जिएंगे और मरेंगे ए वतन तेरे लिए, दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे। तेरी गलियों में चला कर नफरतों की गोलियां, लूटते हैं कुछ लुटेरे दुल्हनों की तौलियां, लूटते हैं कुछ लुटेरे दुल्हनों की तौलियां। खेलते हैं बेखबर अपने लहू से होलिया, हम जिएंगे और मरेंगे ए वतन तेरे लिए। हर कर्म अपना करेंगे ए वतन तेरे लिए। क्या कहती हो स्नेहल, रग रग में देशभक्ति दौड़ने लगी? हाँ बिल्कुल, वैसे भी अगर हम रेगुलर डेज में ये सॉन्ग सुने ना तो उतनी फील नहीं आती जितनी इस दिन पे आती है जब हमारा
आजादी का दिन होता है या रिपब्लिक डे होता है तब हम जो आजादी के सॉन्ग सुनते हैं उस पे जो फील आती है वो रेगुलर डेज में नहीं आती। ऋतु मैं सच बताऊं आदर्श का ये सॉन्ग सुन के मुझे तो एक शायरी याद आ गई। सुनाओ तो, सुनाओ। आओ झुककर सलाम करें उन्हें, आओ झुककर सलाम करें उन्हें जिनकी जिंदगी में मुकाम आया है। किस कदर खुश नसीब है वो लोग, किस कदर खुश नसीब है वो लोग जिनका लहू भारत देश के काम आया है। वाह स्नेहा क्या खूब कहा तुमने। तो अभी आगे बढ़े? हाँ। तो अभी आदर्श के एक सॉन्ग के बाद हमारे पास एक आर्ट प्रेजेंटेशन है तो देखे उसको। तो आर्ट प्रेजेंटेशन बाय सृष्टि बीएससी बायोसाइंस। बनकर वाह स्नेहल देखा तुमने वेस्ट में से बेस्ट बनाना इसको कहते हैं। बिल्कुल कि वेस्ट को भी हमारे देश के काम आना चाहिए। बिल्कुल सही। वाह सृष्टि बहुत ही अच्छा किया है, इनक्रेडिबल वर्क। थैंक यू सृष्टि फॉर योर आर्ट प्रेजेंटेशन। Now, moving forward for a dance performance by Krishna Khamar. मुझे यूं मुड़ मुड़ के तेरा मेरा साथ यही तक था। ये तेरी जमीन तेरे खून से ही तो सजती सवरती है राज। तेरे इश्क की मैं हकदार नहीं, तेरी हीर तो धरती है रांझे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के, मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा तेरे खेतों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरज़ू। पैट्रियोटिक डांस परफॉर्मेंस। क्या कहती हो स्नेहल, कितना अच्छा डांस था। बहुत ही अच्छा। वही ना। तो अभी आगे बढ़ते हैं और एक सॉन्ग सुनते हैं। ठीक है। तो सॉन्ग सॉन्ग बाय सेवेंथ सेमेस्टर इंजीनियरिंग स्टूडेंट। सारे जहां से अच्छा हिंदू जता हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदू जता।
की जय। क्या कहती हो स्नेहल, रग रग में जोश और बढ़ गया इस दिन का? हाँ बिल्कुल। क्या परफॉर्मेंस दी थी और क्या ग्रुप वॉइस थी, मतलब कि और ऐसे लग रहा था कि और जोश के साथ हम एंकरिंग कर रहे, तो आगे बढ़ाए अभी प्रोग्राम को। हाँ ऋतु, हमारे जूनियर कितने मल्टी टैलेंटेड है, अभी कृष्णा कमर का डांस देगा, अभी वही प्रोजेक्ट प्रेजेंट कर रही है। अरे आई एम रियली एक्साइटेड टू सी हर प्रोजेक्ट। स्नेहल तुमने देखा इसने कितने नाइसली एक अच्छे से पोस्टर में एक मैसेज डाल दिया है कि अगर हम चाहे तो हम बहुत लंबी उड़ान ले सकते हैं इन पंछियों की तरह, और हमारा तिरंगा भी ऐसे ही लहरा सकता है ऊंचा ही ऊंचा। इस बार ओलंपिक में हमने कितने सारे मेडल्स लाए हैं, इसी तरह लाए हैं ना कि हमारे देश ने इतनी तरक्की की है, इन पंछियों की तरह ऊंचा ही ऊंचा उड़ता गया है और हमारा तिरंगा और ही ऊंचा लहरा रहा है। क्या कहती हो स्नेहल, मेरी बात से अग्री करती हो? बिल्कुल अग्री करती हूँ। वेरी नाइस पोस्टर प्रेजेंटेशन बाय कृष्णा खमर, थैंक यू। नाउ आई एम प्रेजेंटिंग माय को होस्ट स्नेहल चावड़ा, हु इज प्रेजेंटिंग डांस परफॉर्मेंस फ्रॉम MSc माइक्रोबायोलॉजी। ऑल द बेस्ट स्नेहल। Wow, Snehal, I am surprised. You are also a multitasker. Anchoring भी करती हो, dancing भी करती हो, singing भी करती हो. कितना सारा मुझसे छुपा के रखा था.
कोई नहीं, बहुत ही अच्छा डांस था, बहुत ही अच्छा लगा. थैंक यू थैंक यू थैंक यू. तो अभी आगे बढ़ाते हैं हमारे इवेंट को. सो अभी है एक पोस्टर प्रेजेंटेशन बाय इशिता, बीएससी बायोसाइंस. स्नेहल, देखा तुमने कितने अच्छे से उसने ये प्रेजेंट किया है, इसमें तुम बता सकती हो कि क्या हो सकता है? नहीं, मुझे तो नहीं पता. ठीक है, तो मैं बताती हूँ कि हमारे देश को अंग्रेजों से आजाद हुए अभी 74 साल हो गए और हम 75वें साल में आगमन कर रहे हैं. तो इस आजादी को दर्शाया है कि एक पिंजरा तोड़कर एक पंछी जैसे उड़ जाता है ना, वैसे ही हमारा देश अंग्रेजों से चंगुल से छूट के आगे बढ़ रहा है. सो क्या कहती हो इस बारे में, इस पोस्टर के बारे में? बहुत अच्छा है, जैसे हमारी आजादी हमसे बहुत सालों तक ले ली गई थी, पिंजरे में बंद कर दी गई थी, वैसे ही इस पंछी ने, मतलब जैसे हमारे देशभक्तों ने, फ्रीडम फाइटर्स ने लड़ के पिंजरा तोड़ के हमें आजादी दिलाई, वैसे ही इस पंछी ने भी पिंजरा तोड़ के अपनी आजादी खुद ले ली और हमारा तिरंगा लहरा दिया. हाँ बिल्कुल सही है. थैंक. So thank you Ishita for this great message. Now moving forward to our next event is a poem by Rajniti Pargi from MSc Chemistry. Good morning everyone, respected principal, teachers and all my dear friends. First of all, I wish you a very happy Independence Day. माई नेम इज़ राजनीति रमेश भाई पारगी. तो मैं आज आपको इंडिपेंडेंस डे के बारे में, मैंने एक छोटी सी पोएट्री लिखी है, वो मैं आपको सुनाऊंगी. हमारा भारत देश कैसे आज़ाद हुआ था? वीरों ने कुर्बानी दी थी तब भारत देश आज़ाद हुआ था. वीरों ने कुर्बानी दी थी तब भारत देश आज़ाद हुआ था. माओ ने वीरों को जना था तब भारत देश आज़ाद हुआ था. माओ ने वीरों को जना था तब भारत देश आज़ाद हुआ था. जब भारत की धरती पर अंग्रेज़ों का राज हुआ था तब वीरों के खून से भारत देश आज़ाद हुआ था. तब वीरों के खून से भारत देश आज़ाद हुआ था. जब सिखों के खून से जलियांवाला बाग रंगा था, जब सिखों के खून से जलियांवाला बाग रंगा था तब भारत की धरती को सिखों ने अपने खून से रंगा था. तब भारत की धरती को सिखों ने अपने खून से रंगा था. जब भारत की धरती पर अंग्रेज़ों का कहर बढ़ा था, जब भारत की धरती पर अंग्रेज़ों का कहर बढ़ा था तब भारत की नारी का भी आज़ादी में खून बहा था. तब भारत की नारी का भी आज़ादी में खून बहा था. अंग्रेज़ों की लाठी से जब लाला जी का खून बहा था, अंग्रेज़ों की लाठी से जब लाला जी का खून बहा था तब भारत के वीर भगत सिंह ने खून का बदला खून से लिया था. तब भारत के वीर भगत सिंह ने खून का बदला खून से लिया था. वीरों ने कुर्बानी दी थी तब भारत देश आज़ाद हुआ था. वीरों ने कुर्बानी दी थी तब भारत देश आज़ाद हुआ था. माओ ने जब वीरों को जना था तब भारत देश आज़ाद हुआ था. माओ ने जब वीरों को जना था तब भारत देश आज़ाद हुआ था. जब मुसलमानों ने गांधी को चुना था, जब मुसलमानों ने गांधी को चुना था तब भगवे ने हरा जुड़ा था. हिंदू मुस्लिम एक हुआ था, जब हिंदू मुस्लिम एक हुआ था तब भारत देश आज़ाद हुआ था. राजपूतों ने रजवाड़े दिए थे तब भारत का निर्माण हुआ था. राजपूतों ने रजवाड़े दिए थे तब भारत का निर्माण हुआ था. गांधी जी ने संकल्प लिया था तब भारत देश आज़ाद हुआ था. गांधी जी ने संकल्प लिया था
तब भारत देश आज़ाद हुआ था, जब चंद्रशेखर आज़ाद मरे थे, तब भारत का खून जला था, जब वीर भगत सिंह फांसी पर चढ़े थे, तब भारत देश आज़ाद हुआ था, जब भारत माँ की धरती पर शिवाजी का खून बहा था, तब भारत माँ की मिट्टी का रंग खून से लाल रंगा था, जब वीरों ने कुर्बानी दी थी तब भारत देश आज़ाद हुआ था, माओ ने वीरों को जना था तब भारत देश आज़ाद हुआ था, तो आज़ादी का दिन है यारो, आओ मिलके सब गाते हैं, वीरों की कुर्बानी का लोगों को एहसास दिलाते हैं, पंद्रह अगस्त को छुट्टी समझकर जो लोग आराम फरमाते हैं, चलो आज उन सभी को आज़ाद भारत की गाथा सुनाते हैं, याद रहे कि वीरों ने कुर्बानी दी थी तब भारत देश आज़ाद हुआ था, जब माओ ने वीरों को जना था तब भारत देश आज़ाद हुआ था, तो दोस्तों 1857 के संग्राम के बाद हमारे भारत में एक ऐसा समय था जब दिलों में आज़ाद होने की लहर तो थी पर अंग्रेज़ों से लड़ने के पर्याप्त शस्त्र नहीं थे, जैसे कि मैन, मनी, मटेरियल, ऐसा कुछ भी नहीं था। अगर कुछ हमारे पूर्वजों के पास था तो वो था स्वतंत्र होने का सपना, भारत को एक आज़ाद मुल्क देखने का सपना देखने वाले वहाँ से लेकर हमें आज़ादी दिलाने वाले हर स्वतंत्र सेनानी को आइए इस पवित्र अवसर पर याद करें और उन्हें सलाम करें। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू राजनीति फॉर सच ए ग्रेट वर्ड्स। रुतु, तुम्हें मालूम है हमारे सोल्जर इतने बहादुर क्यों हैं? क्योंकि उनकी फैमिली भी सपोर्टिव है, बहादुर है क्योंकि जब एक वीर जवान शहीद होता है तब उसकी फैमिली भी सेक्रीफाइस करती है देश के लिए। यही सही बात है स्नेहल। इसके लिए और भी मैं कुछ कहना चाहती हूँ आज की हमारी जो सिचुएशन है उसके ऊपर। जैसे आज डॉक्टर्स और नर्सेज, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज जो भी हमारी सेवा में है इस कोविड टाइम में, जब वो लोग भी, उनको भी हम शहीद ही कहेंगे, जब वो लोग भी शहीद होते हैं तब उनकी फैमिली भी एक सेक्रीफाइस करती है, वो भी एक देश के लिए ही सेक्रीफाइस होता है। वैसे ही आगे बढ़ते हैं। स्पीच प्रेजेंटिंग महादेव कानानी, MSc माइक्रोबायोलॉजी। गुड मॉर्निंग एवरीवन, मायसेल्फ महादेव कानानी फ्रॉम माइक्रोबायोलॉजी सेमेस्टर 3। टुडे आई एम हियर टू स्पीक अ फ्यू वर्ड्स अबाउट इंडियंस ग्रेट फ्रीडम फाइटर वीर भगत सिंह। भगत सिंह वॉज अ रिवोल्यूशनरी फ्रीडम फाइटर ऑफ द इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट। ही वॉज बॉर्न ऑन 28 September 1907। हिज फैमिली वॉज इन्वॉल्व इन इंडियंस फ्रीडम स्ट्रगल इंस्पायर्ड बाय द फैमिली एटमोस्फियर। Bhagat Singh is also joined the freedom struggle at the age of 13. Bhagat Singh found the Navjeevan Bharat Sabha in 1926 with an aim to get rid of British rule in India. Popularized the slogan Inqilab Zindabad, which means long live the revolution. He and his associate killed a British police officer, John Saunders, in year 1927.
in the year 1929, Bhagat Singh has three bomb in the Central Assembly, Delhi. He was arrested by British for his act. He was hanged British on 23rd March 1931 along with Rajguru and Sukhdev. He was only 23 years old when he was executed at such a young age. He was smiling just before being hanged to death. Bhagat Singh was a true patriot. World nation still remember him as Shahid Bhagat Singh. With this, I end my speech. Thanks a lot for listening to me so patiently. Jai Hind, Jai Bharat, Inqilab Zindabad. रुतु, क्या तुम्हें पता है भगत सिंह के साथ और दो लोग भी शहीद हुए थे, क्या तुम्हें पता है वो कौन है? चलो तुम्हें तो पता होगा, हम पैनलिस्ट और हमारे अटेंडेंस को पूछते हैं कि वो कौन थे। एनीवन? चलो मैं बताती हूँ स्नेहल कि भगत सिंह के साथ जो दो और लोग थे वो थे राजगुरु और सुखदेव। चले एक और क्वेश्चन मैं पूछती हूँ, राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह को जिस दिन फांसी हुई थी वो डेट कौन सी थी? प्लीज एनीवन टेल। प्लीज रिस्पॉन्ड इन चैट बॉक्स। थैंक यू अल्पेश। बिल्कुल सही, 23rd मार्च। So now moving forward, and presentation from and a song presentation by your classmate Devash Andharia, MSc Microbiology. Rab zero diya mere Bharat ne, Bharat ne mere Bharat ne. दुनिया को तब गिनती आई तारों की भाषा भारत ने, दुनिया को पहले सिखलाई देता ना दशमलव भारत तो यू जान पे जाना मुश्किल था, धरती और जान की दूरी का अंदाजा लगाना मुश्किल था, सभ्यता जहाँ पहले आई, सभ्यता जहाँ पहले आई, पहले जन्मी है जहाँ पे कला, अपना भारत वो भारत है जिसके पीछे संसार चला, संसार चला और आगे बढ़ा, यू आगे बढ़ा बढ़ता ही गया, भगवान करे ये और बढ़े, बढ़ता ही रहे और फूले फले, बढ़ता ही रहे और फूले फले। चुप क्यों हो गए, और सुनाओ। हे प्री जहां की रीत सदा, हे प्री जहां की रीत सदा, हे प्री जहां की रीत सदा, मैं गीत वहां के गाता हूँ, भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ, हे प्री जहां की रीत सदा। काले गोरे का भेद नहीं, हर दिल से हमारा नाता है, कुछ और ना आता हो हमको, हमें प्यार निभाना आता है, जिस
का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ, हे प्रीत यहाँ की रीत सदा। जीता हो किसी ने देश तो क्या, हमने तो दिलों को जीता है। जहां राम अभी तक है नर में, नारी में अभी तक सीता है। कितने पावन है लोग जहां, कितने पावन है लोग जहां, मैं नित नित शीश झुकाता हूँ, भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ, प्रीत जहां की रीत सदा। वाह स्नेहल, क्या सॉन्ग था। लिरिक्स देखे कि जहां आर्यभट्ट ने पहले जीरो दिया तब आगे गिनती आई ना, जब हमारे साइंटिस्ट लोग चांद तक की दूरी नहीं तय कर पाते थे, आज हम मार्स पर पहुंच गए थे, ठीक है, और वो भी कैसे एक ही बार में, जहां लोगों को बहुत बार ट्राई करना पड़ा, हम एक ही बार में मार्स पर पहुंच गए थे। तो इस बात पे एक लाइन सुनाना चाहती हूँ, ना पूछो जमाने को कि क्या मेरी कहानी है, ना पूछो जमाने को कि क्या मेरी कहानी है, हमारी पहचान तो बस इतनी है कि हम एक हिंदुस्तानी है। वाह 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 ऋतु, क्या तो शायरी बोली है तुमने। तो चलो अब हमारा अंत आने वाला है, हमारे प्रोग्राम को अंत की तरफ लेते जाते हुए। नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू प्रेजेंटेशन बाय MSc केमिस्ट्री स्टूडेंट। वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू। वतन ग्रेट प्रेजेंटेशन। सो
हमने देखा कि हमारे सारे फ्रीडम फाइटर्स इसमें थे, जैसे महात्मा गांधी जिसे हमारे राष्ट्रपिता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो लोखंडी पुरुष की तरह माने जाते हैं, जो हमारे देश के लिए बहुत बड़ा योगदान देकर गए कि उन्होंने सब लोगों को एक किया, यूनिटी लाई, रानी लक्ष्मीबाई जी जब फ्रीडम फाइटर्स नहीं हुए थे तब हमारे राजा और रानी थे, मतलब जो महाराणा प्रताप थे, फिर रानी लक्ष्मीबाई है, फिर जो भी थे उन लोगों ने मशाल ली थी कि हमें आजादी चाहिए, फिर भगत सिंह जो बहुत ही थे, सुभाष चंद्र बोस है, बाल गंगाधर तिलक है, सुखदेव, मंगल पांडे है, मंगल पांडे तो जो पहले थे जो शहीद हुए, पहला फ्रीडम फाइटर थे जो वो शहीद हुए, जवाहरलाल नेहरू जो हमारे पहले पहले प्राइम मिनिस्टर थे। सो इसके लिए मैं एक लाइन कहना चाहूंगी, तिरंगा देश का तिरंगा देश की शान है, हर भारतीय का स्वाभिमान है, तिरंगा देश की शान है, हर भारतीय का स्वाभिमान है, यही है गंगा यही हिमालय, यही है गंगा यही है हिमालय, यही हिंद की शान है, यही है गंगा यही हिमालय यही हिंद की शान है, तीनों रंगों में रंगा हुआ ये अपना हिंदुस्तान, ये अपना हिंदुस्तान है। क्या कहती हो स्नेहल, लास्ट परफॉर्मेंस, प्रेजेंटिंग डांस परफॉर्मेंस ऑफ धरती गांधी एमएससी। सारे जग में कहीं नहीं है दूसरा हिंदुस्तान, दूसरा हिंदुस्तान, दूसरा हिंदुस्तान। मजेदार थी। तो इसके लिए मैं दो लाइन कहती हूँ, किसने कहा कि सिर्फ पंछियों को पंख दिए हैं उड़ान लेने के लिए, पंछियों को पंख दिए हैं उड़ान लेने के लिए, अगर इंसान ठान ले, अगर इंसान ठान ले तो अपने हुनर से भी उड़ सकता है। Like to express our deep sense of thankfulness over respected women, the provost, Dr. J.S. Yadav sir, Colonel V.K. Sharma sir, Dr. Bharti Dave ma'am, Dr. Amish Vyas sir, Abhinandan sir, and our sare faculty members and staff members. For giving their and sharing their
ऑल पार्टिसिपेंट, आप की वजह से ये इवेंट इतना शानदार रहा है और इस दिन को चार चांद लग गए। सो थैंक यू ऑल स्टूडेंट फॉर लिसनिंग अस एंड थैंक यू फॉर पार्टिसिपेशन। यस फर्स्ट ऑफ ऑल Ruto and Snehal, just wait for a thanks. Before we are thanking, I should say like in the attendees, okay, or like beloved Amrita ma'am, she is there. So if any host is there, please let her in. Amrita ma'am, she is there in the attendees. Kindly want to invite the chair. And I requested, Colonel sir, shayad aapka mic on hai sir, because of the background noise is coming. Just a minute. Thank you, sir. And before we are proceeding for the thanks, one or two very basics, both small, both wonderful program gaya hai. Aapne ek word use kiya, ant ke aur badh rahe hain, hum log ant ke aur nahi badh rahe hain. Main kya hai tu, abhi to aagaas kiya hai, abhi anjaam baki hai, abhi to kuch parinde ude hain, abhi sara ye jahan unna baki hai, abhi ye sara jahan unna baki hai. Okay, with these lines, as we always proceeding for this beautiful sections in a very wonderful way, that both Ruthu and Snehal, they take over, and I was surprising to see this time we got more entries. Okay, almost 29 entries, I think, thanks to Jyoti madam, all the cultural team members. Okay, Polly ma'am, Ankita ma'am, and of course, with the efforts of Namrata Bajaj ma'am, this time we actually jotting down the list also. Kafi lamba list tha, abhi bhi keep on coming. So we said too much of good contribution. Okay, and of course many students they participated. Special to thanks to this Sandeep Parmar family. Okay, who student they come into the video and they are singing the song for the national anthem. Also, I would like to invite our new joinings like. कुछ साल पहले कुछ बीज बोए गए थे, आज चारों तरफ देखो तो हरियाली हरियाली नजर आती है, और हमारे कुछ नए लाइक फैकल्टी मेंबर, स्टाफ मेंबर, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ भी इंक्लूडेड है, ठीक है। उसमें मैं इनवाइट करना चाहूंगा हार्दिक सर को, जो हर एक मुझे जहां तक लगता है हर प्रोग्राम में हर एक बच्चे की पार्टिसिपेंट्स के लिए इन्होंने काफी अच्छा गौर से देख रहे हैं, उन्होंने सारे कॉमेंट्स किए हैं। सर, वी वुड लाइक टू इन्वाइट यू शेयर वेरी फ्यू वर्ड्स फॉर आवर Please give some like guidance for students. Please, sir. It was wonderful session, and it was a really encouragement. It is not only me; I was watching. My daughter was also watching this program. So, because to encourage them, they have schools. They also do lot many programs. But the program, the presentation was really good. All the girls, those who have done a dance. I really with my folded hands tell them that they have done really really good job to dance on a stage and to perform is not a really very easy thing. So I was telling my daughter, she is also watching this, and says that she is really nice. And she always keep on telling me, Papa, ये तो मुझे पता है, मैं तो ये तो करती हूँ, ये तो मुझे पता है, मैंने अभी आप करो, देखो ये कैसे कर रहे हैं सब। So all I really congratulate all the team members, all the faculty members, all the students. Anchor and host was really wonderful. Their aroma was really good where they were doing. Their hosting was really superb, really superb. I enjoyed the program, and we should continue this journey. And as really you shared, abhi to ye shuruaat hai, abhi baaki hai, parinde udna baaki hai. So this was really good. We should keep up this tempo on always and participate in all such nice programs. And you are doing a good job, Kiran sir. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you very much. And of course. This day, like it is also started with the inauguration by our Colonel Vijay sir, who is always inspiration, not only from scientific prospects, but yes, of course, the discipline and patriotism. You are really standing very tall, sir, in front of all our hearts, okay, for towards the contribution of the nation. We want, like, as you are a patience listening, that you are staying up to the last, that actually motivate and inspiring us to contribute for such kind of very great events. Sir, if you want to share any one or two lines for our students. In fact, I wish to thank each one of you, and especially the young girls who hosted the program. It was fantastic. And in fact, I had underestimated earlier. Now I salute you, everyone. The wonderful, wonderful program. Very nice. Thank you very much. Thank you, sir. Thanks a lot. And
Of course, Namrata Bajaj ma'am, we got the information, but your presence is really, we are very much grateful that you are there. So please kindly comment and share one or two lines for all the students. Thank you, Kiran sir. I never thought that I would be able to join because I am very much remotely located today and I was struggling with the net issues. I'm at Rishikesh right now. But then I was very keen to look forward, you know, and attend the entire, you know, show. But I couldn't, maybe at the end, you know, I was able to catch and I was very happy to see Vijay Sharma, Colonel Vijay Sharma, sir, because this freedom, you know, is actually given and gifted to us by the sacrifice of our soldiers. And one of the Colonel is here with us. So salute to Colonel Sharma, sir, that he has with his presence have motivated us. So that is one big encouragement to us, and that too on the eve of Independence Day. Sharma sir, please accept my salute, sir. Thank you, Namrata. I'm happy. Thank you, sir. Sorry. Yes, sir. Please. Then I am very happy you are in Rishikesh. I said. Yes, sir. And the message you have shared in the Indrashil group is that somebody already have paid for it, that bill which we are, you know, encashing right now. We are gifted free this freedom. So salute to our soldiers and the martyrs who have laid their life and sacrificed for us. And we have to uphold this freedom till we are here. And also I thank the organizers, Jyoti Madam, Ankita Madam, Kiran Sir. Kiran Sir always, you know, is modest and never takes that. Follow me, Madam, Arun Sir, all the committee members of Cultural Club Committee, and as well the students. Very, very happy this time that students have taken the lead. And I think this legacy should continue. So love and Rutu, I just, you know, joined at the end and I was looking forward, you know, for their, all the recordings, you know, definitely I'll go through the recordings and I will cherish, you know, this as and when I have the leisure time. And thank you so much, everyone. Please keep up and uphold this independence because this is very valuable for each and everyone. Salute and good, very good, you know, for all the, you know, participants also. Sandeep today in the morning have left one video with me. Madam, hame aane dijiye campus mein, but permission nahi thi. So wo riverfront mein bhi gaye aur unhone video bheja, which we are going to upload in the website of AICT because AICT also has said the same thing. Ki aapke students, staff, aapke faculty, aapke key officials join karte ki nahi unka video bhejiye. Hamare sab pura complete quorum hai, key officials hain, Vijay sir, Colonel Vijay Sharma sir mein hai, aur sari faculty bhi hai, staff mein Hardik sir bhi hai, aur students bhi hai. Thank you so much, everyone. Thank you, ma'am. Thank you. Thanks a lot. And yes, this time, you, जैसे कि कहते हैं कि कुछ साल ये there are some more new faculty, Sankit Srivastava sir and Srikanthan sir. If you want to put any like some kind of message to our students, you can quickly put. Ankit sir, I'm inviting Ankit sir and Srikanth sir. सर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था एंड जैसे अभी नम्रता मैम ने बोला कि लव ऋतु और स्नेहल इनफैक्ट इनका जो प्रेजेंटेशन था पूरा प्रोग्राम प्रेजेंट करने का दैट वाज वेरी गुड और जिस हिसाब से बाकी सब ने परफॉर्मेंस दिया बहुत अच्छा लगा कुछ तो वर्ड्स में लिख दिए बट वी कैनॉट एक्सप्लेन दैट थिंग चाहे वो डांस हो अगर आप डांस भी देखिए तो एक्सप्रेशन आप देख सकते हो कि किस तरीके से एक्सप्रेशन है इवन जो पोस्टर प्रेजेंटेशन है उसमें जो थीम है या आप कह सकते हैं स्टोरी लाइन है दैट इज वेरी डीप सर मुझे बहुत अच्छा लगा सर एंड आई होप कि चूंकि दिस इज माय फर्स्ट वन इन आयू तो उम्मीद यही करते हैं कि आगे और भी अच्छा होगा ऐसे ही कीप गोइंग ऑन आप अच्छे से आगे बढ़ते रहिए एंड वी ऑल आर हियर एंड थैंक यू सर किरण सर ज्योति मैडम अंकिता मैडम एंड पल्मी मैम एंड ऑल द कल्चरल टीम जो इस तरीके की ऑर्गेनाइज आपने किया थैंक यू सर थैंक यू सर थैंक यू सर श्रीकांत सर एनी क्विक मैसेज फॉर ऑल आवर पार्टिसिपेंट्स हेलो
Yes, yes. Yeah, in fact, attending this Independence Day program from the France is like I memorized so many things of my childhood and the school and the college days. So I'm so happy and glad to attend this. And I like the student performance, especially they are very brilliant and I think energetic with multi-talented students we have. So thank you. Thank you, sir. And of course, behind the curtains, like Mahima, and the complete team is there, okay, who is actually supporting from the event organization also, okay. So she's there, in the panel, or at least behind her hand. Okay, thank you very much. And of course, it's a panelist. Mein hai? Ruthu and his name. Okay. Yeah. Yes, Ruthu. One of her team member is here. Okay. Hello, sir. I'm Dharti. Maybe I'm not able to see. Yeah. Yes, ma'am. Please continue. Yeah. Hello, sir. Hello. Yes, Dharti. Thank you so much for your cooperation. Yeah, thank you, ma'am. And I want to tell you this time, everything is done by students. Sir. We are in background. But everything from start to end, everything is done by students only. Once they start, they finished very well, sir. I would like to appreciate all the students from coordinators to participants to everyone. Very well done, guys. Thank you and so much. Of course, ma'am. The pain is taken by the Lau Desai, who is organizing at the back from the internet issue. Although he's morning, he said 2 to 3 times. Okay, we are giving the directions and it's really executed very well. You guys are rocking. Okay, and with all your young leaders, okay, and with the guidance of the big leaders. So we are all moving towards the right direction. And of course, the music part is organized by the Sarem and Lau. I think both these two students were actually invited and their complete team. And one interesting part, we went to MSc Chemistry as one name only came. And I still remember myself and Pauli ma'am. Once with a small introduction, the complete MSc Chemistry batch is into the picture. Okay, so many hidden talents. Okay, the piano player, okay, I think tomorrow onwards, like we will take Adnan Swami ke saath, inka kabhi usunne, we will ask him to perform. Okay. And of course, Arun sir, sir, you want to put any word so that with this, we are going to wrap up the show. Yes, sir, yes. Thank you for giving me this opportunity, Dr. Kiran sir. आज इंडिपेंडेंस डे है तो इस पे हम कहना चाहेंगे कि हम जो कुछ भी सीखना चाहते हैं स्टूडेंट हो हम हो हर किसी के लिए वो जो हमारे पास जो फ्लैग है जो झंडा है वो सब कुछ बता देता है हमारे पास जो हमारे पास जो ट्राइकलर है वो ट्राइकलर के अतिरिक्त जो एक बेस लाइन है एक बेस लाइन जिसको झंडा से जो इम्पोर्टेंट एक डंडा होता है उसका वो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि उसके बगैर उनका भी एग्जिस्टेंस नहीं होता तो वो बेस को हमें नहीं छोड़ना है जैसे जैसे हम बेस से दूर चले जाते हैं हम इम्प्योरिटीज की ओर बढ़ते चले जाते हैं अगर कोई भी नदी पहाड़ से जब निकलती है तो पहाड़ जैसे गंगा नदी पहाड़ से निकल रही है तो पहाड़ के नजदीक जो गंगा नदी वो काफी शुद्ध होती है लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ती चली जाती है अपने बेस से दूर होती चली जाती है वो मैली होती चली जाती है और अंततः जब समुद्र में मिल जाती है तो वहां पे उनका एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाता है अब वो सागर बन चुकी है कहने का मतलब है कि वो बिल्कुल खाड़ी हो चुकी है हम अपने बेस से हमेशा जुड़े रहें दूसरा पॉइंट ये जैसे एक रिवर है कुआं है वेल एंड रिवर कुआं में क्या है कि कुआं का जो जल है वो जल हमेशा बेस से जुड़ा हुआ है नदी का जल हमेशा बहती रहती है यही कारण है कि कुआं का पानी हमेशा मीठा रहता है हमेशा मीठा रहता है क्योंकि वो अपने बेस से जुड़े हुए रहते हैं और नदी तो खाड़ी हो जाती है क्योंकि वो अपने बेस से दूर चले गए तो हमें कभी भी अपने जमीर को अपने बेस को नहीं छोड़ना चाहिए किसी भी इंडस्ट्रीज में किसी भी यूनिवर्सिटीज में जो भी बेस लेवल पे है उस पे उसको भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है दूसरा एग्जाम्पल मैं दूंगा ट्रीज एंड पतंग का मतलब वृक्ष और पतंग उसमें क्या है कि पतंग वृक्ष से कहते हैं पतंग ने वृक्ष से कहा कि ऊंचाई तो मेरी अधिक है लेकिन आप इतने अस्थाई क्यों हो इतने बड़े तूफान में भी डट के खड़े रहते हो लेकिन मैं तो थोड़ी सी हवा में पूरा हिलता हूं ऐसे घूमते रहता हूं क्या रीजन है तो वृक्ष ने कहा कि रीजन ये है कि मेरा जो बेस है मेरा जो आधार है मैं उसको गले से लगाए हुआ हूं मिट्टी को पकड़े हुआ हूं लेकिन आपका जो आधार है आप आधार से काफी दूर हो चुके हो और जितना दूर अपने आधार से रहोगे उतना ही अधिक बेचैनी होगी
उतना ही अधिक जल्दी से कचरे के डब्बे में चले जाओगे। हमें कभी भी अपने आधार को नहीं भूलना चाहिए। दिस इज द वेल एंड रिवर ट्रीज, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स है जो हम अपने जमीर को पकड़े रहे। उसके बाद और कुछ सीखने को है उस झंडे से ही। पहले तो ये डंडा का सीख है कि डंडा हमें क्या सिखाती है, मतलब हमेशा अपने आप को बेस से जुड़े रखना चाहिए। उसके बाद झंडा के पास जो तीन कलर है, ट्राई कलर है, तो सबसे ऊपर क्या है, सेफ्रॉन, उसको केसरिया बोलते हैं, वो त्याग का प्रतीक है, और वो झंडे के सबसे ऊपर लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है सबसे ऊपर? क्योंकि केसरिया रंग का सूर्य होता है, सूर्य ऊपर होता है इसलिए लगा दिए क्या? या नीचे सबसे हरा रंग का क्यों होता है? हरियाली पृथ्वी पे होती है इसलिए हरे रंग नीचे है और केसरिया रंग ऊपर है, ऐसा है क्या? नहीं, केसरिया त्याग का प्रतीक है। त्याग का प्रतीक होने का मतलब है कि जिंदगी में कितना भी सुख हो, कितना भी दुख हो, कितना भी आनंद हो, कुछ भी हो, हमें अपने जीवन में सबसे अधिक त्याग को तवज्जो देना। सेक्रीफाइस इज इंपॉर्टेंट। अपने जीवन में त्याग को सबसे आगे रखना है, बलिदान को सबसे आगे रखना है, जो झंडा हमें सिखाता है। उसके बाद वो जो केसरिया रंग है बीच में श्वेत कलर का है, सफेद, वो सफेद और सात्विक का प्रतीक है, सादा सच्चाई का प्रतीक है। वो केसरिया श्वेत से जुड़ा हुआ है, सटा हुआ है। क्यों? कि सात्विक त्याग होना चाहिए। त्याग भी ऐसा कि त्याग का पता ना चले, हम दान भी कर दिए और दान के बदले में हमें कुछ चाहिए, ऐसा नहीं। और नीचे जो ग्रीनरी है, ग्रीनरी भी सात्विक होनी चाहिए, क्योंकि वो भी सफेद कलर से जुड़ी हुई है। क्यों? आजकल हम पेड़ पौधे केवल डेकोरेशन के लिए लगाते हैं, थोड़ा सा बढ़ना चाहे तो बड़े से कई चीज उसको हम काट देते हैं, जस्ट डूइंग फॉर द डेकोरेशन। नहीं, उसको बढ़ने दीजिए, फलने दीजिए, वो हमेशा हमारे लिए करेंगे। पेड़ पौधे कभी हमें कमी नहीं होने देंगे। आज ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए हम लोग भटक रहे हैं बिकॉज ऑफ द डिफॉरेस्टेशन। और बीच का जो एक चक्र है, वन मिनट प्लीज टू कंप्लीट इट, क्योंकि मैं ट्राई कलर के बारे में बोल रहा हूँ, आज इंडिपेंडेंस डे है, मैं जरूर पूरा करना चाहूंगा, बस एक वन मोर मिनट प्लीज। उसके बाद बीच में जो चक्र है, वो चक्र हमें आगे बढ़ने के लिए सिखाता है। लेकिन आगे बढ़ने के लिए क्या जरूरी है? उस चक्र में जो 24 तिल्लियां है, 24 यानी 24 जो तिल्लियां, वो क्या सिखाता है? हमारे पास केवल 24 घंटे बचे हुए। 24 घंटे में अगर हमको आगे बढ़ना है जीवन में, तो 24/7 वर्क करना पड़ेगा। चक्र आगे तो बढ़ाएगा, लेकिन उसके लिए 24/7 वर्क करना पड़ेगा। आप सोते समय भी वर्क करेंगे, हर हमेशा वर्क करेंगे। और वो चक्र भी कहां पे है? केसरिया पे नहीं है, ग्रीन पे नहीं है, वो सफेद पे है। क्योंकि वो आगे बढ़ना भी सात्विक होनी चाहिए। आगे तो हम निगेटिव डिरेक्शन में भी बढ़ते हैं, हमेशा पॉजिटिव डिरेक्शन में हमेशा हमें आगे बढ़ना है। तो हमें अपना झंडा, ये इंडिपेंडेंस डे जो हम मनाते हैं, अगर उसी तिरंगे को अपने हृदय में धारण कर लें, तो हम सबसे आगे बढ़ जाएंगे। जो भरा नहीं भावों से, जिसमें बहती रसदार नहीं हृदय नहीं, वह पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। वंस अगेन हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, दैट्स ऑल। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, एंड सॉरी फॉर इन बिटवीन दैट वी आर स्टॉपिंग यू बिकॉज वी आर रनिंग ऑलरेडी इन लेट। सो विद दिस एक्चुअली आई एम लाइक वेरी रैपिडली आई एम थैंकिंग यू, थैंकिंग ऑल द लाइक डिग्निटरीज, पैनलिस्ट, ऑल माय डियर कोलीग्स, टीचिंग, नॉन टीचिंग स्टाफ्स, एज वेल एज ऑल द स्टूडेंट्स, एंड ऑफ कोर्स द पीपल्स हु आर एक्चुअली इनटू एंड ऑर्गेनाइजिंग द शो। थैंक्स अ लॉट वंस अगेन, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल। थैंक यू, जय हिंद। जय हिंद सर, जय हिंद। Jai Hind. Jai Hind. Jai Hind.